एवरीवन, ओम रेजिडेंसी में आपका स्वागत है। आज हम आपको ओम रेजिडेंसी का एक कंस्ट्रक्शन अपडेट वीडियो के माध्यम से देना चाह रहे हैं। साथ ही साथ 1 और 2 BHK का सैंपल फ्लैट भी आपको दिखाएंगे। आज 2 फरवरी 2022 को हम ये वीडियो शूट कर रहे हैं। अभी आप देख सकते हैं कि ओम रेजिडेंसी 185 फ्लैट्स का हमारा ये प्रोजेक्ट है पिपराली रोड पर। पिपराली जो बाईपास चौराहा है, चौराहे से 900 मीटर पिपराली की तरफ पड़ता है और ये इसका मुख्य रास्ता है। मेन रोड से 225 मीटर मेन रोड से अंदर की तरफ ये प्रोजेक्ट है। 185 फ्लैट्स का हमारा ये प्रोजेक्ट है, जिसमें 1, 2 और 3 BHK के फ्लैट हैं। अभी हाल फिलहाल इसका कंस्ट्रक्शन चलते हुए लगभग 16 महीने हो गए हैं और अक्टूबर 2022 दिवाली के आसपास हम इसका पोजीशन देने जा रहे हैं। अभी आप देख सकते हैं बाहर का प्लास्टर चल रहा है बिल्डिंग में और इंटरनल जो प्लास्टर है हमारा वो कंप्लीट हो गया है। ब्रिक वर्क कंप्लीट हो गया है और सैंपल जो अपने फ्लैट बने हुए हैं उनका काम कंप्लीट हो गया है। इसके अलावा फ्लैट्स में रेलिंग का काम पूरा हो गया है। आइए अब आपको हम धीरे धीरे पूरा प्रोजेक्ट का कंस्ट्रक्शन अपडेट का एक वीडियो दिखा देते हैं। ये जो आपको नीला रंग का गेट दिखाई दे रहा है, ये हमारा यहाँ पे कम्युनिटी हॉल है 1700 स्क्वायर फीट का। हाल फिलहाल इसको हम स्टोर की तरह यूज़ कर रहे हैं। 1700 स्क्वायर फीट का कम्युनिटी हॉल रहेगा ये और सोसाइटी का जो भी छोटा मोटा प्रोग्राम है वो आप यहाँ फ्री ऑफ कॉस्ट कर सकते हैं। इसके अलावा प्रोजेक्ट में 7000 स्क्वायर फीट का गार्डन एरिया रहेगा। 2 जगह पे गार्डन एरिया डिवाइड है। एक यू शेप का जो टावर है इसके बीच में रहेगा और आधा गार्डन एरिया उस साइड में है, वो भी हम आपको अभी दिखाएंगे। अगर 1 और 2 BHK का सैंपल फ्लैट आप देखना चाह रहे हैं तो अभी मैं वीडियो में नीचे टाइम स्टैम्प्स दूंगा, तो वहाँ पर आप सीधा स्किप कर सकते हैं। बाकी हाँ, आज हम पूरा कंस्ट्रक्शन अपडेट का एक वीडियो बना रहे हैं। आइए आपको दिखाते हैं पूरा कि अभी क्या क्या काम हमारी बिल्डिंग में चल रहा है। आउटर प्लास्टर जो है, इंटरनल प्लास्टर हमारा 90% कंप्लीट हो चुका है। आउटर प्लास्टर जो है वो अभी वेस्ट विंग में चल रहा है। लगभग 30% का काम इसमें कंप्लीट हो चुका है और बाकी का काम अभी चल रहा है। और इसके अलावा बाथरूम में फ्लोरिंग टाइल्स का काम चल रहा है और जो फ्लोर का काम है टाइल्स का वो अभी हम महीने भर बाद शुरू करेंगे। आइए आपको पूरा कंस्ट्रक्शन अपडेट का वीडियो देते हैं। एलन कोचिंग जो है पिपराली रोड पर, उससे हमारा प्रोजेक्ट एलन कोचिंग जो है हमारे पिपराली रोड पर, उससे हमारा प्रोजेक्ट मात्र 900 मीटर पिपराली की तरफ अवस्थित है। 185 टोटल यहाँ फ्लैट है। 1, 2, 3 BHK। ये हमारा दूसरा गार्डन एरिया जो 3500 स्क्वायर फीट का गार्डन एरिया 2 जगह डिवाइड है। तो ये दूसरा हिस्सा है वो यहाँ है, आधा हिस्सा यू शेप के टावर के बीच में। आइए अब हम आपको सैंपल फ्लैट दिखा देते हैं। 1 और 2 BHK के सैंपल फ्लैट हमने बना रखे हैं, तो जो 2 BHK का सैंपल फ्लैट है वो हम आपको दिखा देते हैं। आइए अब हम आपको 2 BHK सैंपल फ्लैट जो हमने यहाँ बना रखा है उसका एक क्विक लुक दिखा देते हैं। आइए देखिए, ये हमारा 2 BHK सैंपल फ्लैट का हॉल रहेगा। 10 बाई 17.5 का ये हॉल है। इस हॉल में आपको 2 रूम मिलेंगे सेम साइज। 10 बाई 11.5 का ये रूम है, 10 बाई 11.5 का ये रूम है। जो हमारा मास्टर बेडरूम रहेगा 10 बाई 11.5 का, आइए हम आपको दिखाते हैं। 10 बाई 11.5 का जो हमारे मास्टर बेडरूम है, इसमें 7.25 बाई 5.25 का ये टॉयलेट बाथरूम रहेगा जो अटैच रहेगा इसमें। और इसके अलावा सेम साइज आपको दूसरा कमरा मिलता है 10 बाई 11.5 के साइज का सेम ही दूसरा रूम मिलता है आपको। फ्लैट में जो हम आपको दरवाजे, खिड़कियाँ, फर्श में टाइल, पुट्टी, प्राइमर, इतना काम पूरा करा के देंगे। इसके अलावा इसमें एक किचन भी है। 7.5 बाई 7.5 का ये किचन रहेगा। किचन में आपको प्लेटफार्म और सिंक का काम करवा के दिया जाएगा। इसके अलावा फ्लैट में आपको दरवाजे लगा कर दिए जाएंगे। बिजली फिटिंग, नल फिटिंग, पुट्टी, प्राइमरी पूरा कार्य करा के दिया जाएगा। ये हमारी बालकनी रहेगी 2 BHK में। देखिए, अभी हमारा प्रोजेक्ट जो है अंडर कंस्ट्रक्शन है, तो बाहर अभी प्लास्टर का काम चल रहा है। ये 2 BHK की बालकनी है जो गार्डन फेसिंग है। 3500 स्क्वायर फीट का जो हमारा गार्डन है, गार्डन 2 पार्ट में डिवाइड है। 7000 स्क्वायर फीट है टोटल। तो ये जो एक पार्ट है इसको फेसिंग की बालकनी है। अभी हम इसको बंद करते हैं क्योंकि बाहर प्लास्टर का काम होता है। 2 BHK जो हमारा सैंपल फ्लैट है उसमें ये कॉमन बाथरूम रहेगा।
5.5 बाई 6 का ये बाथरूम रहेगा। अब देखिए 2 BHK में 2 बाथरूम है, जो एक है ये अपना इंडियन स्टाइल रहेगा और जो दूसरा बाथरूम रूम में अटैच है वो वेस्टर्न स्टाइल रहेगा। ये हमारा 2 BHK का फ्लैट है। 17,78,000 रुपये 2 BHK की कीमत है। बुकिंग के लिए आपको लगभग पहले 2,75,000 रुपये देने पड़ेंगे और बाकी का जो 15,03,000 बच गया वो SBI, HDFC, एक्सिस और ICICI इन 4 बैंकों से हमें APF मिला हुआ है। तो इन 4 बैंकों में जैसे आपकी इनकम प्रोफाइल होगी हम उससे आपका लोन कराएंगे। अब हम आपको अपना जो 1 BHK का सैंपल फ्लैट है वो दिखा देते हैं। आइए देखिए ये 7.25 बाई 5.25 का इसमें कॉरिडोर रहेगा। प्रोजेक्ट में यू शेप का ये टावर है हमारा और कॉरिडोर से अटैच है पूरे। आइए अब हम आपको 1 BHK का सैंपल फ्लैट दिखा देते हैं। इससे पहले मैं आपको बता देता हूँ कि जो इंटरनल अपने रेलिंग का काम है वो भी ऑलमोस्ट पूरा हो चुका है। इंटरनल प्लास्टर का काम पूरा हो चुका है, बाहर का प्लास्टर अभी चल रहा है। आइए अब हम आपको दिखाते हैं 1 BHK का सैंपल फ्लैट। अब हम आपको होम रेजिडेंसी में हमारा जो 1 BHK का सैंपल फ्लैट हमने बना रखा है वो आपको दिखाते हैं। आइए अंदर देखिए ये 1 BHK का सैंपल फ्लैट का हॉल है। 10 बाई 10 इसकी साइज रहेगी। 458 स्क्वायर फीट में हमारा ये 1 BHK फ्लैट रहेगा। 11,20,000 रुपये इसकी कीमत है, जिसमें से आपको लगभग 1,75,000 रुपये पहले देने पड़ेंगे और बाकी 9,46,800 रुपये इसमें आपका बैंक लोन होगा। 4 बैंक से हमारा प्रोजेक्ट अप्रूव्ड है, हम आपको पहले बता चुके हैं, SBI, HDFC, एक्सिस और ICICI। इस हॉल में आपको 10 बाई 10 का एक बेडरूम मिलेगा। ये इस हॉल का बेडरूम है 10 बाई 10 का। अभी हाल फिलहाल ही हमारे स्टोर की प्रकाशियाना है और इसके अलावा आप देख सकते हैं जो हमारा 1 BHK फ्लैट है इसमें आपको 5.5 बाई 5.5 की बालकनी मिलेगी और जो अपना लिविंग रूम है हॉल है, हॉल में अटैच बालकनी है 5.5 बाई 5.5 की। और ये बालकनी जो रहेगी ये गार्डन फेसिंग बालकनी है। सामने देख सकते हैं हमारा गार्डन जो रहेगा वो यहाँ डेवलप होगा इस जगह पे। अभी हाल फिलहाल यहाँ पे हमारा टाइल्स का मटेरियल पड़ा है। इसके अलावा जो 1 BHK फ्लैट है इसमें एक टॉयलेट बाथरूम है। 6.5 बाई 5 का ये अटैच टॉयलेट बाथरूम रहेगा और वेस्टर्न स्टाइल का टॉयलेट ये रहेगा। इंडियन स्टाइल टॉयलेट नहीं है, ये वेस्टर्न स्टाइल टॉयलेट है 6.5 बाई 5 का। 1 BHK जो हमारा फ्लैट है इसमें 8 बाई 5 का ये ओपन किचन रहेगा हॉल में खुलता हुआ, जिसका प्रॉपर वेंटिलेशन है, सामने गार्डन फेसिंग। और ये जो किचन रहेगा ये हॉल में ओपन रहेगा। ये हमारा 1 BHK का फ्लैट है। इसके अलावा अभी हाल फिलहाल क्या अपडेट है होम रेजिडेंसी में, क्या कंस्ट्रक्शन चल रहा है, हम आपको बाहर की तरफ से दिखाते हैं। इसके अलावा हम आपको टॉप फ्लोर पर भी लेके जाएंगे, वहां से भी जो शहर का नज़ारा है होम रेजिडेंसी से वो आपको दिखाएंगे। आइए चलते हैं। 1 BHK का हमारा सैंपल फ्लैट दिखाने के बाद अब अभी हाल फिलहाल हम खड़े हैं होम रेजिडेंसी का जो एंट्रेंस रहेगा ये हमारा फ्रंट एंट्रेंस है और ये बैक से रहेगा। जो लॉबी रहेगी एंट्रेंस लॉबी वो ये रहेगी। प्रोजेक्ट के 2 तरफ रास्ते लगते हैं, एक मुख्य पिपराली रोड से है और दूसरा जो है वो जयपुर रोड से लगता है। तो हमने दोनों तरफ एंट्रेंस लॉबी छोड़ी है। बाहर से हम आपको इसका थोड़ा कंस्ट्रक्शन अपडेट का वीडियो दिखा देते हैं। चलिए हम बाहर चलते हैं। देखिए मैंने आपको बताया था अभी होम रेजिडेंसी के 2 रास्ते हैं। एक मुख्य पिपराली रोड से लगता है जो हमारा मुख्य रास्ता रहेगा, वो आप देख सकते हैं सामने की तरफ है। इसके अलावा हमारा जो सेकेंडरी रास्ता है, प्रोजेक्ट के 2 रास्ते हैं वो ये है। ये रास्ता सीधा जयपुर रोड पे जाता है। जो हमारा प्रोजेक्ट है इसके ये 2 मुख्य रास्ते हैं, एल शेप में इसके ये रास्ते लगते हैं। इसके अलावा आप देख सकते हैं कि बाहर की तरफ अभी जो हमारा है प्लास्टर का काम चल रहा है। वेस्ट विंग जो है उसमें प्लास्टर ऑलमोस्ट कंप्लीट है। इसके अलावा जो ईस्ट साइड की विंग है उसमें अभी हमारा प्लास्टर चल रहा है। लगभग आप मान सकते हैं कि मार्च 10 तक हमारा जो लक्ष्य है वो प्लास्टर को कंप्लीट करने का है और अक्टूबर 2022 तक हम इसका पूरा पोजीशन आपको दे देंगे। चलिए अब हम आपको दिखाते हैं होम रेजिडेंसी के टॉप फ्लोर से शहर का नज़ारा क्या दिखता है, कितनी दूर पिपराली रोड है, हम आपको दिखाते हैं। आइए अभी हम होम रेजिडेंसी के टॉप फ्लोर पे खड़े हैं। यहाँ से हम आपको दिखा रहे हैं सिक्कर शहर का नज़ारा और जो हमारे मुख्य रास्ते हैं प्रोजेक्ट आने के। नीचे भी वाल का निर्माण हो चुका है तो डायरेक्ट आपको नहीं दिखेगा। हमारे कैमरामैन से कहूँगा कि अपना कैमरा थोड़ा ऊंचा करे दीवार से, दिखाए लोगों को। देखिए ये पिपराली मुख्य रोड से हमारा रास्ता रहेगा, इसको थोड़ा जूम करके भी आप दिखा सकते हैं। इसके अलावा जो अभी आपको पूरा व्यू दिख रहा है ये पूरा सिक्कर शहर का व्यू है। एलन कोचिंग से पूरा 1 किलोमीटर हमारा ये प्रोजेक्ट है और
पिपराली जो बाईपास चौराहा है उससे ये 900 मीटर पड़ता है। मेन रोड जो सामने आपको दिख रही है वो 225 मीटर दूर है। 185 फ्लैट्स का हमारा प्रोजेक्ट है 1 to 3 BHK का, जिसमें अभी 1 और 2 BHK अवेलेबल हैं। 3 BHK हमने काफ़ी टाइम पहले ही सेल कर दिए थे। बहुत बहुत धन्यवाद आपका ये वीडियो देखने के लिए। जैसे ही आगे कंस्ट्रक्शन में और कोई अपडेट होगा तो हम आपको वीडियो के माध्यम से आपके साथ साझा कर देंगे। आप हमारे यूट्यूब चैनल प्रॉपर्टीज इन सीकर को सब्सक्राइब कर सकते हैं और बुकिंग के लिए आप स्क्रीन पर नीचे दिए गए नंबर पर